हाय फ्रेंड, आज हमारे पास एक अडेप्टर है। इस अडेप्टर में जो प्रॉब्लम आ रही है वो यहाँ से वोल्टेज आउट नहीं हो पा रहा है। ठीक है जी। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि अडेप्टर को कैसे रिपेयर किया जाता है। आज के वीडियो में देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। चलिए मैं एक बार चेक करके आपको बताता हूँ। चलिए मैं प्लग इन करता हूँ। प्लग इन करने के बाद जो है इसका आउटपुट वोल्टेज चेक करेंगे। इससे हमारे पास मल्टीमीटर है। मल्टीमीटर को क्या करेंगे, डीसी पे सेलेक्ट करेंगे। डीसी पे सेलेक्ट करने के बाद जो है इसके आउटपुट वोल्टेज को हम चेक करेंगे। यहाँ पे एक नेगेटिव लेंगे और यहाँ पे अंदर पॉजिटिव देखेंगे। देख सकते हैं फ्रेंड, फिर से रख के मैं चेक कर रहा हूँ। हम देख सकते हैं कोई भी वोल्टेज नहीं आ रहा है। हम देख सकते हैं कोई भी वोल्टेज नहीं। फिर एसी को हम चेक करेंगे। एसी को चेक कर लेते हैं। तो इस कंडीशन में मल्टीमीटर का रेंज जो है आपको एसी पे लेना होगा। यहाँ पे एक प्रोब डालेंगे, दूसरे यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड, एसी वोल्टेज हमारा ओके। दैट मीन्स इससे पता चल गया कि ये जो है एसी का एरिया हमारा बिल्कुल ओके। हो सकता है डीसी वाले सेक्शन में प्रॉब्लम होगा। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, इसको ओपन करते हैं अडेप्टर को पहले। तो चलिए फ्रेंड, आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले यहाँ पे एक लिक्विड का यूज़ करना है खोलने के लिए। अब इसको हम जोर से मारेंगे।
तो चलिए मेरे पास जो है ये केबल है, केबल को मैं चेंज कर रहा हूँ पहले। ये देख सकते हैं ये हमारा जो है पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है। ये नहीं तो फ्रेंड हमने जो है चेंज कर दिया इसको। ये पहले का मेरा जो है ये था, एक केबल जो है कटी हुई थी, हो सकता है केबल की ही प्रॉब्लम हो, तो हमने चेंज कर दिया। अब चेंज करने के बाद इसका वोल्टेज चेक कर लेते हैं, वोल्टेज आए कि नहीं। अगर वोल्टेज नहीं आता है तो दैन इसको जो है फिर चेकआउट करेंगे। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं कि हमने कनेक्शन कर दिया। अब मैं ऑन करता हूँ। ऑन करने के बाद जो है एक बार वोल्टेज मैं चेक कराऊंगा आपको। और देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे हमारी एडाप्टर में लाइट भी आने लगी, देख सकते हैं यहाँ पे। तो चलिए डीसी पे सेलेक्ट करेंगे। डीसी पे सेलेक्ट करने के बाद जो है ये हमारा नेगेटिव हो गया, देख सकते हैं फ्रेंड। तो वोल्टेज बनने लगा इस पे, देख सकते हैं। तो दैट मीन्स इसमें जो प्रॉब्लम थी ये केबल की प्रॉब्लम थी, हमने केबल चेंज किया और प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। ओके, थैंक यू।